एक ऐसी मिस्टीरियस आवाज़ जो सिर्फ कुछ लकीस्ट लोगों को सुनाई दे। सोचो, एक ऐसी आवाज़ जो सिर्फ तुम्हें सुनाई दे और जब तुम उसके बारे में किसी और को बताने जाओ तो वो उसे मानने से ही इनकार कर दे। ऐसी ही एक आवाज़ कुछ लोग न्यू मैक्सिको के अंदर रात के मिडनाइट में सुनते हैं और इस अजीब सी आवाज़ का नाम है टेओसहम। अगर वहाँ के लोगों की सुने तो वो कहते हैं कि ये इंजन जैसी आवाज़ है और उन्हीं में से कुछ लोग कहते हैं कि ये और कुछ नहीं बल्कि हमारे माइंड के अंदर जो कुछ वाइब्रेशन होते हैं ये उसी वजह से हमें फील होता है। साइंटिस्ट ने बहुत कोशिश की इसको रिकॉर्ड करने के लिए बट अनफॉर्चुनेटली वो भी इसे रिकॉर्ड करने में फेल हुए। कुछ साइंटिस्ट ये भी कहते हैं कि हो सकता है कि ये आवाज़ ज़मीन के नीचे की फॉल्टिंग या फिर कुछ हैवी मशीनरीज की वजह से सुनाई देती हो, मगर असल में इसका ओरिजिन क्या है ये हमें आज तक पता नहीं चल पाया और इसी वजह से ये साउंड बन गया दुनिया का सबसे बड़ा मिस्टीरियस साउंड। अगर आपने कभी इस साउंड को एक्सपीरियंस किया हो तो कमेंट में ज़रूर